बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप लोगों के मुझे कमेंट आ रहे थे कि हमें वो चीज़ दिखाओ जो हमारे डेरे पे और हमारे इलाके में मिलती ना हो और नायाब चीज़ हो, और वो चीज़ हो जो हीरा हो। आज फारूक बट गोट फार्म पे सारे के सारे अल्हम्दुलिल्लाह से प्योर गुलाबी नस्ल में ब्रीड आ चुकी है। 8 फीमेल हैं जो 12 मेल हैं अल्हम्दुलिल्लाह से। सारे के सारे ओरिजिनल तोता फेस में राजनपुरी अल्हम्दुलिल्लाह से। आप लोग ना ये 20 दाने ना अपने डेरे पे रख लें। इंशाअल्लाह आप लोग बट गोट फार्म को याद रखेंगे। सबसे पहले नंबर नोट कर ले, 0346 58 10 419। लोकेशन डेरा गाजी खान, जामपुर रोड, न्यू डिफेंस कॉलोनी। राब्ता नंबर 0346 58 10 419। ये नंबर नहीं भूलना, क्योंकि बट गोट फार्म पे जो चीज़ें होती हैं ना अल्हम्दुलिल्लाह से बेहतरीन चीज़ें यही बकरियां 3 से 4 बच्चे देने वाली, 2 से 2.5 लीटर दूध देने वाली अल्हम्दुलिल्लाह से प्योर राजनपुरी। अभी आपको बैक कैमरे से भी दिखाता हूँ, इनकी मालूमात भी सारी देता हूँ अल्हम्दुलिल्लाह से। मेरी वीडियो पूरी देखा करें और शेयर ज़रूर किया करें। कमेंट में मुझे बता दिया करें कि भट्ट साहब आपके जो जानवर है अल्हम्दुलिल्लाह से कैसे हैं, रेट कैसा है, क्योंकि रेट वो देता हूँ ना जो पूरे पाकिस्तान में नहीं होता। अल्हम्दुलिल्लाह से बिल्कुल मुनासिब रेट देता हूँ माशाल्लाह से। बेहतरीन क्वालिटी में बेहतरीन ब्रीड अल्हम्दुलिल्लाह से। 8 फीमेल 12 मेल, सारे के सारे तोता फेस में राजनपुरी ओरिजिनल अल्हम्दुलिल्लाह से। जो ना आपके इलाके में अभी ये बकरा और बकरी 50 से 60 हज़ार में सेल हो रही है। मैं कितने में लगाऊंगा? बिल्कुल मुनासिब रेट दूंगा। इसीलिए रेट दूंगा मुनासिब क्योंकि मैं बोलता हूँ ना, मैं सिर्फ शौक़ पैदा कर रहा हूँ। शौक़, पैसा कमाने की मुझे आदत नहीं है, सिर्फ लोगों के दिल में शौक़ रखना चाहता हूँ। क्योंकि शौक़ होगा ना, सुन्नत भी होगी और शौक़ भी पूरा होगा इंशाल्लाह से। ठीक हो गया। और इनका जो रेट है ना बिल्कुल फाइनल रेट जो है ना 27 हज़ार के हिसाब से। 8 फीमेल और 12 मेल, कुल टोटल 20 दाने अल्हम्दुलिल्लाह से। ओरिजिनल राजनपुरी और ओरिजिनल तोता ब्रीड भाई आप लोगों को पता है तोते ब्रीड में अभी ईद पे कितने पे बकरा सेल हुआ था? 3 से 4 लाख में यही बकरा सेल हुआ था अल्हम्दुलिल्लाह से ईद पे। जो अभी आपको कितने में मिल रहा है? सिर्फ 27 हज़ार में। इससे और फ़ायदा आप लोगों को क्या चाहिए अल्हम्दुलिल्लाह से। नंबर दोबारा नोट कर ले, 0346 58 10 419।